عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا معشر المهاجرين خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن لم تزهر الفاحشة في قوم قد حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مزت في أسلافهم الذين مضوا ولم ينقص المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منئوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعد ما في أيديهم وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم حديث صحيح رواه ابن ماجه محترم سامعین حاضرین سنن ابن ماجہ کی ایک صحیح حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ پیشین گوئیاں کی ہیں اور یہ پانچ پیشین گوئیاں پانچ طرح کا عذاب ہے پانچ طرح کی تباہی ہے جو اس امت پہ آنے والی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سے بتا دیا کہ یہ پانچ مصیبتیں آئیں گی پانچ طرح کا عذاب آئے گا اور یہ پانچوں بلائیں پانچوں مصیبتیں کیوں آئیں گی ساتھ ہی میں ہر ایک کی وجہ بھی بتا دی ہے آج کے اس خطبے میں انشاءاللہ ہم صرف اسی حدیث پہ بات کریں گے ان پانچوں کو دیکھتے ہیں کیا ہے ابن ماجہ کی حدیث ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما حدیث کے راوی ہیں کہتے ہیں کہ اقبل علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب بیٹھے ہوئے تھے ہمارے پاس اللہ کے نبی وسلم آئے اور کہا یا معشر المہاجرین اے مہاجرین کی جماعت مہاجرین یہ صحابہ میں سب سے ٹاپ کے صحابہ ہیں یعنی صحابہ کی اگر ہم کیٹیگری بنائیں اور سب سے افضل گروہ کسی کو کہہ سکتے ہیں تو مہاجرین کا گروہ ہے اس لیے اسلامی سن کا جو نام رکھا گیا ہے وہ ہجرت سے رکھا گیا کیونکہ یہ سب سے بڑا کارنامہ تھا ہجرت تو کہا اے مہاجرین کی جماعت خمس پانچ مصیبتیں آنے والی ہیں وَأَعُوذُ بِاللَّهِ اللہ کی پناہ کہ تم میں سے کسی کو لاحق ہو اب ایک ایک کر کے اللہ کے نبی جس نے گنایا کہ یہ غلط کام ہوگا تو نتیجے میں یہ تباہی آئے گی نمبر ایک کہا لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط جس قوم میں جس سماج میں فحاشی عریانیت بے حیائی بے شرمی ننگا پن یہ عام ہو جائے کس قدر عام ہو جائے حتی یعلنوا بها یہاں تک کہ لوگ علل اعلان ڈنکے کی چوٹ پر فحاشی بے حیائی کرنے لگے کھلے عام ایسا نہیں کہ چھپ کے کھلے عام یہ بے حیائی ہونے لگے تو پھر کیا ہوگا اب ذرا غور کریں کہ یہ تو پہلے نہیں ہوتا تھا کہ کوئی برائی کرتا ہے بے شرمی بے حیائی بدکاری کھلے عام لیکن آج بلکہ لوگوں نے تو اس کو اپنا ایک ہنر سمجھ کے رکھا ہے کہ سوشل میڈیا پر آئیں یا انسٹاگرام پہ آئیں اور بے حیائی فحاشی پھیلائیں بڑا نام ہوگا یہ اسی کو اللہ کے نبی نے کہا حتی یعلنوا بها اعلان کریں گے اس کا پرچار کریں گے پرموٹ کریں گے خود کو بے حیائی کو تو انجام کیا ہوگا الا فشا فیہم الطاعون تو ایسے لوگوں میں اللہ تعالیٰ طاعون بھیج دے گا صرف طاعون نہیں آگے ہے والاوجاع اور ایسی ایسی بیماریاں لم تکن مزت فی اسلافہم جو ان کے اسلاف میں کبھی نہیں آئی تھیں الذین مضوا جو دنیا سے گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اس درجے فحاشی عام ہو جائے گی کہ لوگ علل اعلان اس کا مظاہرہ کرنے لگیں گے تو اللہ کا عذاب یہ آئے گا کہ اللہ ایسے سماج میں بیماریوں پر بیماریاں بھیجے گا نئی نئی بیماریاں ایسی ایسی بیماریاں جن کا کسی نے نام تک نہیں سنا ہوگا اور آج ہم اپنے حالات کا جائزہ لیں تو ایسا لگتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشین گوئی پوری ہو چکی ہے
जब फहाशी आम हो चुकी है तो अल्लाह ताला ने एक से एक बीमारियां दी और दिन ब दिन बीमारियों का मामला बढ़ता जा रहा है कि लम तकुन मजद फी असलाफी, ये बीमारियां पहले नहीं आती थी अब आएंगी। आप देखें एड्स आया, कैसी कैसी बीमारियां, ऐसी ऐसी बीमारियां कि आदमी अपना पूरा घर बार बेच दे तो भी इलाज नहीं करा सकता। 50-50 लाख रुपए लगता है एक महीने में। आज कितने ऐसे पेशेंट हैं यौमिया एक दिन का 1 लाख रुपया लगता है। अभी 2-3 दिन पहले हमारी ऑफिस में एक फतवा किसी ने पूछा कि 1 लाख रुपया डेली लगता है और हम इलाज नहीं करा सकते हैं तो क्या इलाज बंद कर दें, नतीजे में मर जाएगा, ये डिसीज़न हम ले सकते हैं? ये सूरत हाल है मेरे भाइयों। डॉक्टर कहता है कि अगर इलाज से इसको हटाएंगे आईसीयू से तो मर जाएगा और उसके जो वर्षा है रिश्तेदार हैं उनके पास पैसे नहीं, क्या करेंगे, यानी उसको मरने दें। पुराने ज़माने में आप देखें इलाज की जो भी शक्लें थीं वो जिस तरह कौम के बड़े आदमी को मैसर थी छोटे आदमी को भी वही इलाज मैसर था। उमर फारूक रजी अल्लाह ताला जिन्होंने समझिए तकरीबन आधी दुनिया पे हुकूमत की है, उनको जब शहीद किया गया तो उनके इलाज के लिए कौन आया, वही हकीम जो एक गरीब से गरीब आदमी का भी इलाज कर रहा था वही उनके इलाज के लिए भी आया। जबकि एक सुपर पावर दुनिया का सबसे बड़ा पावरफुल आदमी लेकिन उसके इलाज के लिए भी, यानी इलाज आसान था, अवेलेबल था सबके लिए, ये नेमत थी उस दौर की। लेकिन आज गरीब आदमी तो मर जाएगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जब फहाशी आम करोगे, बेहयाई करोगे, नाच गाना करोगे तो यही होगा, ऐसी ऐसी बीमारियां अल्लाह लाएगा, ख़त्म, कुछ नहीं हो सकेगा। तो ये पेशेंट भी पूरी हो चुकी। आगे बढ़ते हैं, दूसरी बात क्या कही थी इसमें, कहा वलम यनक़ुसुल मिक्याल वल मीज़ान, जब लोग नाप तौल में कमी करने लगे। अच्छा, नाप तौल में कमी का क्या मतलब, सिर्फ ये नहीं कि वो तराजू लेके नीचे ऊपर कर दो हो गया, नाप तौल में कमी का मतलब ये कि अगर लेना हो तो पूरा लो और देना हो तो डंडी मारो। किसी भी सतह पर, किसी भी शोबे में, चाहे कोई मजदूर आपके यहाँ काम कर रहा है, अब उसका काम उससे काम लेना हो तो खून पसीना नोच लो उसका, निचोड़ लो खून पसीना, और जब तनख्वाह देना हो तो आधा देके भगा दो उसको। आपके ऑफिस में कोई काम कर रहा है नोच लो उसको पूरा, देना हो तो नहीं। आपने कोई दुकान खोली, हमने कोई दुकान खोली, मान लीजिए कोई कपड़े की दुकान है, 100 रुपये का माल लाया, 1000 रुपया ढक लिया उससे, तो लिया तो 1000 रुपया लेकिन क्या दिया, उस क्वालिटी का सामान दिया नहीं दिया, ये है नाप तौल में कमी। और इसी को कुरान ने भी कहा वैलुल मुतफ़िफ़ीन, वैल है तबाही बर्बादी है उन लोगों के लिए जो नाप तौल में कमी करते हैं। और ये मामला सिर्फ आम लोगों का नहीं है, ये जो दीनी इदारे हैं, हत्ता कि जो मसाजिद हैं, वहाँ भी ये बेईमानी आम है। एक बेचारे गरीब इमाम को रख लिया, उसका खून पसीना नोच डाला, उसके बाल बच्चों से बीवी सबको महरूम कर दिया, लगे बांध दिया, 24 घंटा उसको कैद करके रखा, देख कितना रहा, कितना मिला उसको, ये नाप तौल में कमी नहीं है कि लेना हो तो पूरा ले लो बेचारे का और देना हो तो नहीं दोगे। ये बुराई और ये करप्शन इतना ज़्यादा आम हो चुका है कि आम दुकानदारों की बात छोड़े, आम ऑफिसों की बात छोड़े, मदारिस और मसाजिद तक ये करप्शन आ चुका है। अंजाम क्या होगा, आगे नबी ने कहा कि वो लोग जो है अल्लाह ताला उनको तंगी में डाल देगा, वह जौरी सुल्तानी अलैहिम, जालिम और जाबिर हुक्मरानों को उन पर मुसल्लत कर देगा, यानी किसी भी सतह पर जो उनसे ऊपर होगा वो उनको दबा के रखेगा। आप किसी ऑफिस में काम कर रहे हैं, आपका बॉस होगा वो आपको जूते की नोक पे रखेगा, उससे ऊपर कोई होगा वो उसको जूते की नोक पे रखेगा, यानी मुआशरे में हर बड़ा छोटे पर जुल्म करेगा। जौरी सुल्तानी अलैहिम, ये आम है कि जिसको भी सल्तनत मिलेगी किसी भी सतह पर, वो बड़े हाकिम की बात नहीं हो रही है, उसको अल्लाह ने आगे बयान किया, अलग से भी बताता हूँ, यहाँ अभी बात हो रही है कि किसी भी शोबे में, किसी भी सतह पर अगर कोई ऊपर की कुर्सी पर है तो नीचे वालों का जीना हराम करके रखे, क्योंकि हर आदमी इस करप्शन का शिकार है, लेना हो तो पूरा लेगा, देना होगा तो पूरा नहीं देगा। तो जो भी आदमी ऊपर होगा वो नीचे वाले पर जुल्म करेगा, जिसे भी सुल्ता हासिल होगा, जिसे भी थोड़ा सा गलबा हासिल होगा वो मगलूब पर जुल्म करेगा।
ये जुल्म क्यों? इसलिए क्योंकि नापतोल में कमी है, हम जितना ले रहे हैं उतना दे नहीं रहे। ये दूसरी पेशेंगुई थी अल्लाह के नज़म की। और आज हमारे माशरे में ये करप्शन आम है, और नतीजा भी वही है कि जो भी हमसे थोड़ा ऊंचे पर है वो हमारे नाक में दम किए हुए। कहीं भी आप चले जाओ, चाहे दुनियावी ऑफिस, दीनी ऑफिस, कहीं भी, हद तक कि दीनी इदारे तक, दीनी इदारों में होता ना किसी की छोटी पोस्ट, फिर उससे ऊपर, फिर उससे ऊपर। आप ये पुलिस महकमे की बात तो जाने दीजिए, जो खालिस दीन का नाम लेते वहाँ सूरत हाल ये है कि जो दर्जात है लोगों के, तो हर शख्स अपने निचले वालों को तंग किए हुए है, परेशान किए हुए, आजिज किए हुए। ऐसा नहीं कि उसको हटा दो तो दूसरा आएगा तो फरिश्ता होगा, वो भी वही काम करेगा। सेटअप ऐसा बन गया है, वायरस लग चुका है इस पूरे सिस्टम को। ये दूसरी चीज़ है कि जब नापतोल में कमी होगी, लेने देने में तवाजुन नहीं बरकरार रहेगा, तो ये अजाब आएगा। आगे बढ़ते, तीसरी चीज़ हदीस में कहा कि वलम यमनउ ज़कात अमवालिहिम इल्ला मुनियुल क़तरा मिनस समा वलौलल बहाइम लम यमतरू। और जब ये कौम ज़कात देना बंद कर देगी, ज़कात देना बंद कर देगी, तो अल्लाह ताला आसमान से अपनी रहमत को बंद कर देगा। मुनियुल क़तरा मिनस समा, बारिश अल्लाह ताला रोक देगा। वलौलल बहाइम, और अगर ये जानवर ना होते, लम यमतरू, तो एक कतरा बारिश नसीब नहीं होती। समझ रहे, ये जो बारिश हो रही है ये हम इंसानों के लिए नहीं हो रही है, ये जानवरों के लिए हो रही है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब लोग ज़कात देना बंद कर देंगे, अल्लाह की राह में माल खर्च करना बंद कर देंगे, तो क्या होगा? अल्लाह रब्बुल आलमीन बारिश को रोक देगा, यानी माशी तंगी में मुतला कर देगा, भुखमरी में। आदमी कितना भी मेहनत करेगा उसका पेट नहीं भरेगा। ये तीसरी पेशन भी कि जब अल्लाह की राह में खर्च करना बंद कर दोगे तो बरकत ख़त्म हो जाएगी। इन शॉर्ट क्या, जब अल्लाह की राह में खर्च करना बंद कर देंगे तो बरकत ख़त्म हो जाएगी। एक ज़माना था घर का एक आदमी काम करता था, पूरा घर बैठ के खाता था। आज घर का हर आदमी काम करता है फिर भी पूरा नहीं पड़ रहा, कहाँ गई बरकत? क्योंकि अल्लाह की राह में कोई देना नहीं चाहता। अल्लाह की राह में देने के बहुत सारी शक्लें, एक है फ़र्ज़ ज़कात, वो रमज़ान में वो भी बहुत कम लोग देते हैं। सब कहाँ देते, सही से हिसाब लगा के कहाँ देते, नहीं देते। इसके अलावा जो नफली सदका है उसका तो तस्वूर ही ख़त्म हो चुका है भाई। वो रमज़ान में वो हिसाब लगा के 2.5% वाली ज़कात वही लोग निकालते हैं। उसके अलावा जो नफली सदकात, नफली खैरात का एक बड़ा सिलसिला है, बड़े मौाक़े हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक फरमाया था कि तसद्दुकु वलो बिशक्कितम, सदका करो खजूर का एक टुकड़ा ना तो वो भी सदका करो। वो कोई नहीं करता, बस उतना दे दिया काफ़ी है, बाकी कोई मौका आ गया, कोई गरीब है, कोई भूखा है, कोई परेशान है ना, किसी के जेब से पैसा नहीं निकल सकता। और तो और जाने दें मेरे भाइयों, मामला तो यहाँ तक पहुँच चुका है कि अगर आदमी कोई दीनी सर्विस इस्तेमाल कर रहा है तो उसको भी अपना हक पे नहीं करता हो। मिसाल के तौर पर मस्जिद को ले लो, मस्जिद ये पुराने ज़माने की तरह से नहीं है भाई कि 2-3 तंबू गाड़ा और छप्पर डाल दिया मस्जिद जब हो गई। अब वहाँ ना लाइट बिल का खर्चा है, ना पानी का खर्चा है, ना मेंटेनेंस का कुछ मसला है, कोई मसला नहीं था। पहले ज़माने में मस्जिद के पीछे कोई खर्चा था? इमाम भी फ्री में मिल जाता था, मुअज्जिन भी फ्री, कोई खर्चा ही नहीं था भाई। लेकिन आज की जो मस्जिद है वैसा मामला नहीं है। आज की मस्जिदें खर्चा मांगती, खर्चा, लाइट, फैन, मेंटेनेंस, इमाम, मुअज्जिन, सबके पीछे खर्चा है। इसका मतलब क्या हुआ कि आज अगर हम मस्जिद में कदम रखते हैं तो हमारे ऊपर खर्च होता है, मेंटेनेंस दिया जाता है। ये कौन देता? ये कुछ अल्लाह के बंदे जिनको अल्लाह ने तौफीक दी वो देते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग जो इस्तेताद रखते हैं, इस पर गौर नहीं करते, वो गरीब नहीं है, गरीब मिस्किन है तो अलग बात है, उसके लिए कोई मसला, उसको हम बात नहीं कर रहे। लेकिन जिसे अल्लाह ने करोड़ों दिया है, जो करोड़ों का मालिक है, वो किसी मस्जिद में आए नमाज पढ़ के निकल जाए, माथे पे शिकन तक ना आए कि किसी और की खा के जा रहा। भाई जो सर्विस यूज़ किया है, इस्तेमाल किया है, उसको कौन पे करेगा? हम ही नहीं कहते कि ज़बरदस्ती पकड़ के सबसे वसूलो, लेकिन खुद गैरत होनी चाहिए कि भाई हमारे ऊपर कुछ खर्च आ रहा है तो हमें इसको अदा करना चाहिए। क्योंकि अगर आप नहीं अदा करते हो ना, तो ये जान के रखो वो आसमान से मन्नो सलवा नहीं आ रहा है, आपका कोई भाई आपकी तरफ से पे कर रहा है। हाँ, ये सीना तान के हम
सड़कों पे घूमते हैं, मौलवी खैरात खाता, हम किसी की खैरात नहीं खाते। खैरात नहीं खाते? यहाँ मस्जिद में बैठ के फैन इस्तेमाल किया, लाइट इस्तेमाल किया, पानी इस्तेमाल किया, बिल भरा, कोई और भरा ना, तो खा के गए कि नहीं दूसरे का? और खाए में खाए मौलवियों को बदनाम कर रखा, ये खैरात खाते हो बेचारे, जितना करते उतना ही नहीं पाते। हाँ, ये कौन खैरात खाती है कौन? तो ये अल्लाह की राय में देना तो दूर की बात है, उल्टा बैठ के खा रहे, उल्टा बैठ के खा रहे दूसरों का, मस्जिद जैसी मुकद्दस जगह में भी अपना हक अदा नहीं कर रहे। अपने घर का लाइट का बिल भी भरेंगे, पानी का बिल सब कुछ भरेंगे, लेकिन मस्जिद का नहीं, खाने दे दूसरे का। गौर करो, कभी गिरेबान में झांक के देखो। लम यमनउ ज़कात अमवालिहिम, जब ज़कात खैरात देना बंद कर देंगे, ज़कात खैरात देना तो दूर की बात है, जो ज़रूरी था वो भी नहीं दे रहे, तो क्या होगा? अल्लाह माशी तंगी में डाल देगा, भुखमरी में डाल देगा, कितना भी कमाओगे पूरा नहीं पड़ेगा। और कभी कभी ऐसा हादसा आएगा कि झटके में सब निकल जाएगा, घर बार सब बिक जाएगा, जब लोग अल्लाह की राय में देना बंद कर देंगे। तो ये तीसरी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाई कि जब अल्लाह की राय में लोग देना बंद कर देंगे तो अल्लाह ताला माशी तंगी में डाल देगा, बरकत ख़त्म कर देगा। ठीक है, आगे बहुत ही डेंजर चीज़ है, ख़तरनाक चीज़ आगे कहा, वलम यनकुज़ु अहदल्लाही व अहद रसूलिही, कि जब लोग अल्लाह के साथ किया हुआ अहद तोड़ दें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया हुआ अहद तोड़ दें। क्या है अहद अल्लाह के साथ हमारा, और क्या है अहद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारा? जब हम कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो हम एक अहद लेते हैं, एक शपथ लेते हैं। क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा हम किसी की इबादत नहीं करेंगे, ये शपथ लेते हैं। जब कोई इस्लाम कबूल करता है, इस्लाम में रहता है, कलमा पढ़ता है, तो उस कलमे में एक अहद है, एक शपथ है, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा हम किसी की इबादत नहीं करेंगे, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम अल्लाह का रसूल मानेंगे। यानी इबादत सिर्फ अल्लाह की, और इबादत का तरीका अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेंगे। ये हमारा अहद है कि इबादत अल्लाह की, यानी शिर्क नहीं, और तरीका रसूल का यानी बिदअत नहीं। शिर्क और बिदअत से हम अपने आप को बचाएंगे, सिर्फ अल्लाह की इबादत करेंगे, रसूल की इताअत करेंगे, ये अहद है। जब ये अहद मुसलमान तोड़ देंगे तो क्या होगा? सल्लल्लाहु अलैहिम अदुवम मिन गैरी, अल्लाह ताला इनके सरों पर इनके दुश्मन को ला के बिठा देगा, जो इनमें से नहीं होगा, औरों में से होगा, गैरों में से, अदुवन इनके दुश्मनों में से होगा। अभी दूसरे नंबर पर हमने बताया था जौरी सुल्तान अलैहि, कि जब नाप तौल में कमी होगी तो अल्लाह ताला जालिम हुक्मरानों को मुसल्लत कर देगा। वहाँ गैर मुस्लिम की बात नहीं हो रही है, दुश्मन की बात नहीं हो रही है, हमारे अपने ही होंगे, दर्जा ब दर्जा जैसे हमारे ऊपर होंगे जुल्म करेंगे। लेकिन यहाँ चौथे नंबर पर अल्लाह के नबी अदुवम मिन गैरिहिम कह रहे हैं कि जब लोग अल्लाह के साथ किया हुआ, नबी के साथ किया हुआ है तोड़ देंगे, सल्लल्लाहु अलैहिम, अल्लाह उनके सरों पर मुसल्लत कर देगा, अदुवन दुश्मन को, मिन गैरिहिम जो उनमें से नहीं होगा, कहीं और का होगा। जो हमारा कट्टर दुश्मन होगा वो हमारे सरों पे आके बैठ जाएगा, बैठ के क्या करेगा? आखजु बअदमा फी ईदीहिम, जो थोड़ा बहुत बचा है ना माल दौलत, वो सब बटोरना शुरू कर देगा, अलग अलग बहाने से नोचना शुरू कर देगा। एक तो बरकत ख़त्म है, थोड़ा बहुत जो बचा है दुश्मन आके सर पे बैठ गया, वो भी किसी अलग अलग बहाने से ले रहा, लाओ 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 खाली करो, इनको कंगाल करो। ये नबी के अल्फाज हैं, और मौजूदा हालात में इन अल्फाज को पढ़ें तो ऐसा लगता है कि ये बदनसीबी हमारे सरों पे आई है, हमारे हिस्से में आई है। एक बार फिर से देखें नबी के अल्फाज, वलम यनकुदु अहदल्लाह, जब ये कौम अल्लाह के साथ किया हुआ अहद शपथ तोड़ दे, व अहद रसूल ही, और अल्लाह के रसूल के साथ किया हुआ अहद तोड़ दे, सल्लतुल्लाह, अल्लाह मुसल्लत कर देगा, अलैहिम इन पर, अदुवन दुश्मन को, मिन गैरी जो इनके अलावा होगा, फअखदु बअज़मा फी अईदीहिम, तो ये दुश्मन इनके हाथों में जो कुछ होगा सब लेना शुरू कर देंगे, छीनना शुरू कर देंगे, तुम्हारा बिजनेस तबाह करना, माली एतबार से, माशी एतबार से, हर एतबार से तुम्हें कंगाल करने की कोशिश करेंगे। और वही हो रहा है, वही हो रहा है। इसका इलाज क्या है? इसका इलाज ये है कि हम उस अहद को निभाएं जो अल्लाह के साथ हमारा अहद है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो हमारा अहद है वह हम अहद निभाएं, यानी तौहीद का बोलबाला हो और शिर्क से नफरत हो, इत्तबाए रसूल हो। वरना अगर ये नहीं होगा
तो नतीजा यही होगा कि जालिम हमारे सरों पर बैठेगा। आज मेरे भाइयों सूरत हाल यह है कि सिर्फ़ और सिर्फ एक ही जमात इस पूरे रुए ज़मीन पर है जिसकी तहरीक में, जिसके मिशन में सबसे पहले नंबर पर क्या है, तौहीद की दावत। बाकी दुनिया मुसलमानों की इस्लाह के लिए, उनकी फलाह बहबूद के लिए, उनकी भलाई के लिए हज़ारों तंजीमें, हज़ारों इदारे, हज़ारों ट्रस्ट, क्या कुछ नहीं बना हुआ है, लेकिन किसी के यहाँ आप ये नहीं देखोगे कि उनका मकसद हो, अव्वलिन मकसद हो तौहीद का बोलबाला। हालांकि ये अंबिया का मिशन रहा है, जो भी नबी इस धरती पर आया है सबसे पहले उसने तौहीद की दावत दी, सबसे पहले उसने तौहीद की दावत दी। लेकिन आज अगर हम तौहीद की बात करें, लोगों को शिर्क से बचाने की बात करें, बिदअत से बचाने की बात करें, तो लोग समझते हैं कि फितना फसाद है। ये फितना फसाद नहीं, इसी का अंजाम है कि दुश्मन हमारे सर पर आके बैठा हुआ है। और अब तो सूरत हाल ये है मेरे भाइयों, मुसलमान चाहे शिर्क करे, बिदअत करे, उसको छेड़ो ही मत, जो कुछ करना जाके गैर मुस्लिम में करो। अब तो एक अजीब सा फितना बर्पा हो गया है भाई, गैर मुस्लिमों में काम करना, उनको इस्लाम की बात बताना, इसको किसने कहा गलत है? हमने कहते हैं गलत है, लेकिन आप किस लोकेशन पर हैं, जोग्राफियाई पोजिशन आपकी क्या है, आप कहाँ पर हैं, आपके लिए कौन सी बात तरजीह रखती है, वो गौर करना चाहिए। आज हमारे यहाँ सूरत हाल ये है कि अगर हम 10 को मुसलमान बनाते हैं तो 100 मुर्तद हो रहे हैं, यानी 100 जो पहले से कलमा पढ़ चुके हैं वो निकल रहे हैं। खास तौर से लड़कियाँ वो आए दिन कुफार के साथ शादी बना रही हैं। आप गजट पेपर उठा के देखिए, एक दिन की हिस्ट्री निकाल के देखिए, आपको पता चलेगा कि कितना नॉन मुस्लिम से मुस्लिम हो रहा है और कितना मुस्लिम से नॉन मुस्लिम हो रहा है, कहाँ हमारा सबसे ज़्यादा घाटा हो रहा है। तो ये 5 लोगों को कलमा पढ़ा दिया, 100 लोग इस्लाम से निकल रहे, उसकी कोई फिक्र नहीं है, उनको नहीं बचाना चाहिए। आप देखें वफात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में फितना जो खड़ा हुआ, इर्तिदाद का फितना, मुर्तद होने का, लोग इस्लाम से निकलने लगे। तो खलीफे अव्वल ने इस्लामी फौज की पूरी ताकत को इनसे निपटने में लगा दिया, सरहदों पे कार्रवाई रोक दी और पूरी फोर्स लगा दिया इनसे निपटने के लिए, उस फितने को जड़ से उखाड़ के फेंक दिया, नहीं बर्दाश्त किया उसको। उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु जैसे बहादुर, उन्होंने जब ये देखा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का तेवर है, और कहा ये तो अपनों को, अपनों के खिलाफ फौज कशी कर रहे हैं, तो कहा कि ए खलीफा अव्वल, ए अबू बकर सिद्दीक, ये तो हुफाज हैं अपने, ये कलमा गो हैं। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने क्या कहा, कहा कि अगर पूरा मदीना खाली हो जाए, सिर्फ अबू बकर अकेला बचेगा तो भी इनसे लड़ेगा, इनको नहीं छोड़ेगा। तो ये जो इर्तदाद का फितना है मेरे भाइयों, ये बहुत बड़ा फितना है कि आप, हमारी और आपकी बहनें बेटियां कुफार से शादी कर, ये क्यों हो रहा है? क्योंकि हमने तौहीद उनके दिलों में नहीं बिठाई है। नतीजा ये है कि इस्लाम अब उनके यहाँ एक सरनेम की तरह हो गया, जब चाहो गजट पेपर में जाके बदलवा दो, सरनेम है। आज अंसारी है, कल सैयद हो गया, बड़ा आसान है, जाओ पेपर जमा करो, गजट करवा लो, आपका सरनेम बदल गया। ऐसे इस्लाम को भी बदल ले सरनेम की तरह से। तो ये जो कलमा हम जिन लोगों को पढ़ा रहे हैं, 2 को कलमा पढ़ा रहे हैं, 1000 लोग हमारे घर से बाहर जा रहे हैं, सोचिए गौर करें कि हम कहाँ पर हैं। अगर आप कहीं ऐसी जगह पर होते जहाँ सब मुसलमान हैं, जहाँ कोई मुर्तद नहीं हो रहा, तो आप पूरी ताकत लगा देते दूसरों को कलमा पढ़ाने में, दूसरों को इस्लाम की तरफ। लेकिन यहाँ भुरभुर सब निकले जा रहे हैं, सब भागे जा रहे हैं, और हम बस फैशन की परस्ती में उबला है। नहीं, चलो गैरों में काम करते हैं, अपनों में नहीं काम करेंगे। क्यों अपनों में क्यों नहीं काम करोगे? अगर बिल्डिंग में आग लगी है और हमारा एक अपना भाई फंसा हुआ है और एक दूसरा फंसा हुआ है, सबसे पहले किसको निकालेगा आग से? किसी घर में आग लग जाए, हमारा बेटा उसमें, हमारा अपना है, और कुछ गैर है, अगर आदमी घुसेगा पहले किसको निकालेगा? तो शिर्क की तरफ जाना, आग की तरफ जाना है। अगर हमारा भाई आग की तरफ जा रहा ना, तो वो हमारी कोशिशों का सबसे पहला मुस्तहिक है। देखिए, अगर कोई आदमी कलमा नहीं पढ़ता है, इस्लाम में उसके लिए कोई सजा नहीं है। कोई सजा? ला इकराहा फिद्दीन। अगर कोई कलमा नहीं पढ़ता है, इस्लाम में कोई सजा नहीं है। लेकिन कलमा पढ़ के अगर कोई इस्लाम से निकलता है, तो सजा क्या है? सजाए मौत। इस्लाम में दाखिल होने के लिए कोई जबरदस्ती नहीं है। कोई कलमा नहीं पढ़ता, ना पढ़े, इस्लाम उसको कोई सजा नहीं देगा। लेकिन एक बार आ गया, अब निकल नहीं सकता। अब निकलेगा, उसके लिए सजाए मौत। यहाँ पे नहीं, इस्लामी हुकूमत होगी तो हम नहीं कहते कि आप उसको सजाए मौत दो, लेकिन सिस्टम ये है, इस्लाम का निज़ाम ये है। तो अल्लाह के नबी ने ये 4थे नंबर पर कहा कि जब अल्लाह के साथ अहद हम तोड़ देंगे, रसूल के साथ अहद तोड़ देंगे, तो जालिम शख्स
जो हम में से नहीं हमारा दुश्मन है वो हम पर मुसल्लत हो जाएगा और हमारे हाथ में जो कुछ छीनना शुरू कर देगा। पूरी दुनिया के मुसलमानों का हाल क्या है? मगलूब है, दुश्मन उनके सरों पर बैठा हुआ है, पूरी दुनिया का ये हाल है। उसका इलाज क्या है? हम अपने सुधार करें। आखिरी चीज़ हदीस यहीं पर ख़त्म होती है, मेरी बात भी ख़त्म होगी। अल्लाह के नाम से फरमाते हैं कि उमा लम तहकुम अइम्मतुहुम लिकिताबिल्लाह व यतखैरु मिम्मा अनज़लल्लाह। आज जब मुसलमानों के अगुआ अइम्मा सरदार अमीर जो लोग भी किसी भी सतह पे अगुआ बन के बैठे हैं, चाहे किसी मस्जिद का ज़िम्मेदार हो, किसी मदरसे का ज़िम्मेदार हो, किसी तंजीम का ज़िम्मेदार हो, घर का अगुआ हो, किसी भी तरह का इमाम हो, अमीर हो, अगुआ हो, उनकी ज़िम्मेदारी क्या बनती है? उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि जब भी कोई फ़ैसले ले अपने मातहतों के बारे में, अपनी कौम के बारे में, तो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल की बुनियाद पर फ़ैसला लें। जब फ़ैसला करें तो अल्लाह की किताब से, सुन्नत रसूल से फ़ैसला करें। और अगर अल्लाह की किताब सुन्नत रसूल से उन्होंने फ़ैसले करने बंद कर दिए तो अज़ाब क्या होगा? जअलल्लाहु बअसहुम बैनहुम, अल्लाह ताला उनके बीच में लड़ाई पैदा कर देगा, आपस में एक दूसरे के खिलाफ लड़ेंगे, कटेंगे, मरेंगे। आज आप देख लो हमारी बहुत सारी तंजीमें हैं, बहुत सारे इदारे हैं, लेकिन वो कुर्सी के लिए, ओहदे के लिए उठा पटक चालू है। वो उसको गिराने के चक्कर में, उसको गिराने के चक्कर में है। मस्जिद जैसी मुकद्दस इबादतगाह, उसके ट्रस्टी भी आपस में लड़ते रहते हैं। क्यों? इसलिए कि जो अगुआ है ना, वो फैसले किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल के मुताबिक नहीं कर रहा है, अपने मफाद के अतबार से कर रहा है, रिश्तों की रियायत करते हुए, मफाद की रियायत करते हुए फैसले कर रहा है। अब सूरत हाल ऐसा है, सेटअप ऐसा बन चुका है कि अगर एक आदमी को हटा के दूसरे के ले आओ तो बाई डिफ़ॉल्ट वो भी वैसे ही करेगा। इलाज क्या है? इलाज ये है कि जो शख्स किसी भी ओहदे पर हो, अगर वो फैसला करे तो अल्लाह की किताब की रोशनी में और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान की रोशनी में। जिनको भी अगुवाई मिली है, ओहदा मिला है, कोई कुर्सी दी गई है, ये विरासत नहीं है बाप दादा की जो चाहो करो, बादशाहत नहीं है, ये कौम की अमानत है, ये कौम की अमानत है। और यहाँ पे फैसला अगर करना है तो अल्लाह उसके रसूल के मुताबिक फैसला करना है। ऐसा नहीं करोगे तो लड़ाई जारी रहेगी, आपस में ओहदों के लिए लड़ाई कभी ख़त्म नहीं होगी। तो अल्लाह के नबी सबसे पाँचवें नंबर पर कहा कि जब लोग अल्लाह उसके रसूल के मुताबिक फ़ैसले करना बंद कर देंगे तो अल्लाह तबारक व तआला उन्हें आपस में लड़ा देगा। तो एक तो इतनी सारी मुसीबतें, ऊपर से आपस में भी एक दूसरे के खिलाफ लगी हुई हैं, उसका हल ये है कि कुरान और सुन्नत की तरफ पढ़ते हैं। तो ये एक हदीस से सुनन इब्ने माजा की, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हम अपनी इस्लाह करें और इस तरह की मुसीबतों से निजात पाएं। आमीन।